मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर प्रीतम वैरागी, प्रतापगढ़, राजस्थान। डीजी आयुर्वेदिक क्लिनिक एवं पंचकर्म सेंटर आप सभी का स्वागत करता है। आज हम सर्दी जुकाम और खांसी के बारे में बात करेंगे। मौसम परिवर्तन और कुछ गलतियों के कारण सर्दी जुकाम खांसी होना स्वाभाविक है। हमने देखा है कि सर्दी जुकाम खांसी कुछ लापरवाही के कारण कई महीनों तक चलती रहती है, खांसी से परेशान होते रहते हैं। हाई डोज खाने के बावजूद भी उनको आराम नहीं मिलता है। मेरे द्वारा बनी आयुर्वेदिक चटनी यह कोरोना काल से ही मैं देता आ रहा हूँ और इसका खांसी पे बहुत अच्छा प्रभाव दिखा है और कई व्यक्ति इससे ठीक हुए हैं। इसके साथ मैं एक टेबलेट बना के देता हूँ। यह टेबलेट आवाज़ बैठ गई हो, नाक बह रही हो, छींकें आ रही हो, आवाज़ बैठ गई हो, उन सब में ये गोली लेने मात्र से ही तुरंत रिजल्ट दिखता है। और खांसी के बहुत ही वेग आ रहे हों, परेशान हो रहा है, ये गोली रखने मात्र से ही उनको आराम मिल जाता है। और यह गोली उन व्यक्ति को भी फायदा देती है जिनको बोलने का ज़्यादा काम पड़ता है, उनको गले में खिंचान होती है, गला दर्द करता है, तो वह पॉकेट में लेकर जा सकते हैं और एक गोली लेने से ही उनको तुरंत आराम दिखेगा। इसके साथ मैं एक काढ़ा भी बना के देता हूँ। जिनमें फेफड़े कमज़ोर हो चुके हैं या कफ जमा हो सीने में, वो निकल नहीं रहा हो, तो यह गुड़ और हल्दी के साथ लिया जाता है और इससे कफ निकलता है और फेफड़ों को मजबूती मिलती है। आप सभी मेरे द्वारा बने मेडिसिन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो बहुत परेशान हो रहे हैं वह इस तरह पूर्णतः लाभ उठा सके। धन्यवाद।